अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज हम इन्वेंटिव सिरप के बारे में बात करेंगे। ये किन चीज़ों के लिए इस्तेमाल किया जाता है, आपने इसे कैसे और कितने दिन तक इस्तेमाल करना है। सबसे पहले आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे। ये इन्वेंटिव सिरप है, ये सबसे बेहतरीन कफ सिरप है। ऐसे लोग जिनको पुरानी से पुरानी खांसी हो, सांस लेने में दुश्वारी पैदा होती हो या सीने में जलन होती हो, खांसी की वजह से बगलम हो, रेशा हो, तो उन चीज़ों को ख़त्म करने के लिए ये बेहतरीन सिरप है। आपने सुबह शाम इसे 5 दिन इस्तेमाल करना।